हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सबका स्वागत है सुचिता की रसोई में। देखिए दोस्तों, ये 250 ग्राम मेरी खसखस, 500 ग्राम मेरे गोले, 100 ग्राम मेरी काली मिर्च और लगभग 250 ग्राम मेरे बादाम और 100 ग्राम मेरे मगज़ और 100 ग्राम चिरौंजी। इन सबको मैंने घी में फ्राई कर लिया है दोस्तों। घी में फ्राई करने अब मैं इनको ग्राइंडर करने जा रही हूँ मिक्सी में। सबसे पहले मैं गोले को ग्राइंड करूँगी मिक्सी में डाल करके। देखिए ये देखिए दोस्तों, जितने मेरे ड्राई फ्रूट्स हैं उतना ही मैंने आटा लिया है। अच्छे से आटे को भूनेंगे। आटा भुनने के बाद जब हमारा आटा अच्छे से भुन जाएगा, इसके बाद हम खसखस जो लिया है उसमें हल्का सा घी में इसको अच्छे से भूनेंगे। आटा हमारा भुनने वाला है। इधर देखिए, जितने हमारे ड्राई फ्रूट्स हैं, काली मिर्च, चिरौंजी, बादाम और काजू, इन सबको मैंने ग्राइंड कर लिया है अच्छे से। और ये देखिए मेरी 500 ग्राम कंद है। देखिए दोस्तों, आटा मेरा अच्छे से भुन गया है। अब इधर मैंने घी घेर दिया है इसमें पैन में। घी घेरने के बाद अपनी खसखस घेरेंगे। इसको भूनेंगे अच्छे से। देखिए दोस्तों, खसखस मेरी भुन रही है अच्छे से। जब ये थोड़ा ऑयल यानी घी छोड़ने लगे, समझिए तो अच्छे से पक चुकी है। देखिए दोस्तों, ऑयल छोड़ना स्टार्ट हो गया है। ये देखिए, अब इसी में मैं आटा मिला दूँगी। इसी में अपना आटा घेर दूँगी मैं अच्छे से। आटा और खसखस को एक साथ मिलाएंगे। देखिए इस तरीके से। देखिए दोस्तों, तो हल्का सा ऑयल और करेंगे, सॉरी घी। ये मेरा देसी घी है, घर का ही बना हुआ। इस तरीके से अब इसी कढ़ाई के अंदर हम जितने भी हमारे ड्राई फ्रूट्स हमने बनाए हैं, फ्राई करे हैं, उन सबको इसी में दे देंगे। खसखस और आटे में मिलाएंगे। देखिए देखिए दोस्तों, लड्डू बन चुके हैं। इस तरीके से लड्डू बनाएंगे। सभी मेरे लड्डू बन चुके हैं, बस थोड़े से रह गए हैं। ये देखिए, ये देखो, ये देखिए दोस्तों, ये लड्डू पुराने से पुराना जुकाम, खांसी, एक लड्डू ज़रूर
मॉर्निंग में खाएं। और ध्यान रखें दोस्तों, गर्मी में नहीं बनाने हैं खसखस के लड्डू। अक्टूबर से मार्च तक का महीना है, कभी भी बनाओ और खाओ, उसके बाद नहीं। बहुत गर्म होती है खसखस। तो देखिए ये बन गए, हमारे फिनिश हो चुके हैं, लड्डू बन के रेडी। देखिए दोस्तों, लड्डू मेरे तैयार हो चुके हैं। दोस्तों इन लड्डू को ज़रूर बनाइएगा। अगर किसी को बहुत पुराने से पुराना कोल्ड है, जुकाम है, नज़ले की शिकायत है, एक लड्डू डेली मॉर्निंग में दूध के साथ खाइए और नज़ले को दूर भगाइए। कम से कम 1 महीना लगातार खाना, क्योंकि देसी चीज़ थोड़े लेट ही असर करती है, इसलिए 1 महीने कंटिन्यू खा के देखिए दोस्तों। पुराने से पुराना जुखाम, खांसी, नज़ला दूर हो जाएगा। प्लीज़ दोस्तों एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा मेरी रेसिपी को और खसखस के लड्डू ज़रूर बनाइएगा। धन्यवाद। बेल आइकन को दबाइए। धन्यवाद। चलिए दोस्तों बनाना स्टार्ट करते हैं खसखस और आटे के लड्डू।